हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों का मौसम है और सर्दियों का तोहफा खांसी जुकाम सर्दी लगी रहती है। उसके लिए हमने ये अदरक की गोलियां बनाई हैं, जो कि एक गोली लेने से ही काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। ये गोलियां बनानी भी इतनी आसान है कि हर कोई ही बना सकता है। अदरक की गोलियां बनाने के लिए हमने 100 ग्राम अदरक लिया है। इसको हम गैस पर जाली रखकर भून लेंगे। इसको उल्ट पलट करते रहेंगे। ये अच्छी तरह से बहुत ही जल्दी भुन जाता है और खुशबू भी इससे बहुत अच्छी आती है भूनते समय। सर्दियों में ये खांसी जुकाम के लिए रामबाण इलाज है। अदरक है जो हमारा भुन चुका है, इसको पानी में डालकर अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे और छील लेंगे। इसके बाद फिर इसको धो लेंगे। छील कर बिल्कुल साफ़ कर लेंगे। फिर से धो लिया है हमने। धोकर इसको छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके पीस लेंगे मिक्सी में डाल के। जब भी कुछ नमक वाला खाने को दिल करे तो भी ये गोली खाओ तो बहुत ही टेस्टी लगती है। अदरक को हमने फ्राई पैन में डाल दिया है और इसको भून लेंगे। इसका पानी है जो बिल्कुल सुखा देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे भून लेंगे, नहीं तो ये जलने लगेगा। अब इसमें हम डाल देंगे, जितना ये अदरक है उससे 2 गुना इसमें गुड़ काट कर डाल दिया है। गुड़ को अच्छी तरह से इसमें मेल्ट करेंगे। गुड़ का पानी भी हम अच्छी तरह से सुखा लेंगे। गुड़ में खुद में ही पानी होता है, पानी छोड़ देता है। अच्छी तरह से ये मेल्ट हो जाएगा और पक जाएगा बिल्कुल अदरक भी और ये भी। और इसमें डालेंगे हम थोड़ी हल्दी पाउडर, थोड़े काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा काला नमक, वाइट नमक भी हम इसमें डाल सकते हैं। काला नमक और काली मिर्च का पाउडर, बस 2 ही चीज़ें इसमें डाली हैं। और थोड़ा 1 चम्मच इसमें हम घी डाल देंगे और थोड़ा इसको थिक होने देंगे। बस बन गया है ये। इसको हम ठंडा करेंगे। बस इस स्टेज पर इसको गैस को बंद कर देंगे हम। देखिए बिल्कुल हमारा रेडी हो गया है, ठंडा हो गया है। अब इसकी हम गोलियां बनाएंगे। थोड़ी हमने मिश्री है जो बीट करके रख ली है। चीनी भी कर सकते हैं, बूरा खंड भी ले सकते हैं। उसमें हम लपेटते जाएंगे इसको, ताकि जो एक दूसरे के साथ चिपके ना और टेस्ट भी इसका और बढ़ जाता है। नीचे भी हमने थोड़ी सी पिसी हुई चीनी मिश्री डाल दी है। देखिए इस तरह से हाथ में थोड़ा घी लगाकर इसको राउंड राउंड बनाते जाएंगे। छोटी बड़ी अपने हिसाब से हम बना सकते हैं। जो गोलियां हैं हमारी बिल्कुल रेडी हो गई हैं। इनको स्टोर करके हम रख सकते हैं 7-8 दिन के लिए, ख़राब नहीं होंगी। धन्यवाद।